बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद रिदा। आज मैं आपके पास दो रेमेडीज़ लेकर आई हूँ जो बच्चों के खांसी के लिए हैं। बड़े और बच्चे और कोई भी इस रेमेडी को इस्तेमाल कर सकता है। मैं आपके लिए वैसे कुकिंग चैनल भी लेकर आऊँगी जो बच्चों के लिए बच्चियों के लिए हमारी आसान कुकिंग की सहूलत होगी और उससे आप बड़े इजीली कुकिंग कर सकेंगे। आज मैं आपको दो रेमेडीज़ बताऊंगी जो बच्चे रात को सोते हुए खांसी की वजह से वॉमिटिंग कर देते हैं। एक रेमेडी उसके लिए है और एक आप दिन में बच्चों को खांसी के लिए खिलाएं ताकि उनकी जो है ना खांसी जल्दी ख़त्म हो जाए। क्योंकि माहिरीन का कहना है कि सिरप खांसी का कोई बच्चों के लिए इतना अच्छा नहीं होता। तो ये जो मैं आज आपको रेमेडी बता रही हूँ ये बच्चों के लिए परफेक्ट है। तकरीबन उनको 3 दिन के लिए ज़रूर खिलाएं ताकि उनको बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आए। अभी जो मैं आपको चीज़ें बता रही हूँ वो आपके घर में ही किचन में ही अवेलेबल होंगी। ये हनी है जिसकी वजह से बच्चे आसानी कुछ भी फ्लेवर उसमें ऐड कर दें तो बच्चों को इतना फ़ील नहीं होता और बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं और वैसे भी इसमें शफ़ा है। और मैं अभी आपको जो बता रही हूँ वो आपको दिन के लिए बता रही हूँ। अभी आपने ये एक कटर लेना है। मेरे पास ये छोटा सा था तो मैंने यही इस्तेमाल कर लिया है। ये जिंजर है, इसको थोड़ा सा इसको इस तरह कर लें आप क्रश करके। इस तरह आप इसको क्रश करके बच्चों को खिलाएं। जो रात को बच्चे वॉमिटिंग कर देते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा है। और दूसरा आपको बआसानी घर में किचन में ये चीज़ें मिल जाएंगी। मैंने इसको थोड़ा सा मैश कर लिया है, कद्दूकश कर लिया है। अब इसका पानी हमें थोड़ा सा निकालना है। एक स्पून ले लें और स्पून की मदद से इसका पानी थोड़ा सा चंद कतरे चम्मच में डाल लें। क्योंकि ये ताज़ा ही बनाएं क्योंकि बच्चों ने खाना है तो ये इसको बना कर नहीं रख सकते हैं। थोड़ा सा इसीलिए इस तरह निकालें और इसमें चंद कतरे अदरक के डालने के बाद 1 चम्मच इसमें हनी डालें। ये आप 1 दिन के लिए बना के रख लें एक बाउल में। जैसा कि मैंने ये बाउल रखा हुआ है इस बाउल में बना कर रख लें और बच्चे को दिन में 3-4 दफ़ा ये चटाएं। ये इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें ताकि जिंजर का फ्लेवर जो है बच्चों को इतना पता ना चले। ये करके आप बनाएं। ये देखें कितना स्मूथ बन गया है और ये बच्चों को दिन में 3 या 4 दफ़ा चटाएं। उसके बाद एक सबसे अच्छी जो मैं आपको रेसिपी बताने वाली हूँ वो है हनी और ब्लैक पेपर। ये आपने अभी दूसरी रेमेडी बताने के इससे पहले मैं आपको ये कह दूं कि मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन दबा दें ताकि मेरी जो भी रेसिपी आए और आप तक वो पहुंच जाए बआसानी। दूसरा मैंने आपको ये बताना था कि रात को बच्चे जो सोते वक्त वॉमिटिंग कर देते हैं, एक तो आप उनका पिलो थोड़ा ऊंचा रखें थोड़ा सा इस स्टाइल में ताकि बच्चे को इस तरह लटाएं ताकि वो इजीली सो सके क्योंकि उसको सांस से ही नहीं आ रहा होता। दूसरा मैंने आपको ये बताना था कि रात को सोने से पहले बच्चे को आधी चम्मच या बच्चे की जितनी एज है उसके हिसाब से, अगर बच्चा बहुत छोटा है तो हाफ टी स्पून ले लें और अगर बच्चा बड़ा है तो एक टीस्पून लेकर उस पर ब्लैक पेपर इस तरह डाल लें थोड़ी सी और उसको चम्मच की मदद से या फिंगर की मदद से, मैं तो फिंगर से कर लेती हूँ क्योंकि मैं हाथ धो के तो बच्चों के साथ ऐसे ही, क्योंकि माएँ स्पेशली ऐसे ही करती हैं। तो अभी चूँकि मैं आपको बता रही हूँ तो मुझे ऐसे ही बताना पड़ेगा। तो आप ये लेकर हनी में थोड़ी सी ब्लैक पेपर डालें और उसके बाद एक बच्चे को सोने से पहले 1 चम्मच खिला दें। और जैसे ही वो बच्चा आराम से सोएगा, वॉमिटिंग भी नहीं करेगा, बट उसके लिए आपको उसका पिलो भी ऊँचा रखना है 3-4 दिन। ये इसके लिए ही स्पेशल है कि खांसी से जो बच्चे रात को वॉमिटिंग कर देते हैं उसके लिए ये बहुत बहुत अच्छा है। उसके लिए आप रात को सोने से पहले बच्चे को ये दें और ये बहुत ही अच्छा। एक और भी है मेरे पास खांसी के लिए। अगर बच्चों को ये है तो छोटे बच्चे हैं तो उनको गर्म पानी में थोड़ा सा शहद मिला के दिन में 2-3 दफ़ा पिलाएं। फीडर में डाल के पीते हैं तो फीडर में पिलाएं। अगर कप में पीते हैं, बड़े बच्चे हैं या बड़े बूढ़े जो भी आपके घर में खांसी कर रहा है उसके लिए ये दी बेस्ट रेमेडी है। मेरी खुद की आजमाई हुई है। आप एक दफ़ा यूज़ करके देखें, आपको ज़रूर इफ़ेक्ट होगा इसका। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि मेरी हर रेमेडी आपके पास पहुंच जाए। व्यूअर्स, इस रेमेडी के अलावा मैं आपको कुकिंग भी बताऊंगी जो आपके लिए बहुत आसान होगी। और इसके बाद जो जान को
इस रेमेडी के अलावा मैं आपको आसान कुकिंग का तरीका भी बताऊंगी, जो कि हमारी बच्चियों के लिए बहुत आसान तरीके होंगे। और आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और लाइक और शेयर भी कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।